जैसे अब ठंडियाँ आ गई तो बहुत लोग दही या उससे बनी हुई चीज़ें अवॉइड करने लगते हैं, ये सोच के कि वो ठंडी है, उससे सर्दियाँ खांसी होगी। बट ऐसा नहीं है। दही यानी कर्ड का जो तासीर होता है वो गर्म होता है, तो आप इसको आराम से खा सकते हो। अगर आपको सर्दी खांसी का डर है तो आप इसको फ्रिज में ना रखो, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे रख के आप इसको इंजॉय कर सकते हो, क्योंकि कर्ड में एक गुड अमाउंट ऑफ प्रोबायोटिक होता है जो आपके डाइजेशन के लिए एंड गट के लिए बहुत अच्छा होता है।